ताज़ा अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब बटन को दबाएं और घंटा बजा दें। वायरल हुआ तेजस्वी का वीडियो। पटना के चिड़ियाघर गेट नंबर 2 पे चाट खाते हुए उनका वीडियो ये देखिए। लगातार तेजस्वी यादव का ये वीडियो सोशल साइट पे काफी वायरल हो रहा है। प्रणाम सभी लोगों को,